मित्रों, महाकवि सुशील राकेश काव्यखंड 1 से मैं गंगा अपने पास की कविताओं को पढ़ रहा हूँ। गंगा अपने पास मेरा काव्य संग्रह है। इसकी एक कविता इसका शीर्षक ही है गंगा अपने पास, मैं सुनाने आपको जा रहा हूँ। थोड़ी लंबी है, धैर्य से सुनिएगा। गंगा मेरे पास हैं तो क्या मेरी अनुभूतियाँ मुझको छूती हैं। देखिए, पहला प्रसंग है, गंगा निरंतर बहने वाले विपाशा चश्मे से निकलते हुए एक काम करती हो, अंधकार महाक्षेत्रों को नष्ट करते हुए प्रकाश की पराजित पराशक्ति को विस्तार देकर कोटि कोटि जनों को तार देती हो। मैं इसको आपको फिर सुना रहा हूँ। गंगा निरंतर बहने वाले विपाशा चश्मे से निकलते हुए एक काम करती हो, अंधकार महाक्षेत्रों को नष्ट करते हुए प्रकाश की पराशक्ति को विस्तार देकर कोटि कोटि जनों को तार देती हो। तुम्हारे छोटे छोटे जलज भरे कणों में टिकी हुई है मेरी सजल आँखें। तुम्हारे छोटे छोटे जलज भरे कणों में छिपी हुई हैं मेरी सजल आँखें, और मेरी जन्म कुंडली में भूलिदा गंगा अपने पास बसे रहने की खामोशी छाई हुई है। सच, गंगा तुम्हारा महाप्रभाव प्रकाश का ही कारण है, मुझ में जो गलत को खत्म कर सही को बैठाता है। मालिक के उज्जवलतम प्रकाश पुंज से भरी तुम्हारी लहरें भ्रमण सा गुजर कर जल की कल कल ध्वनि छनकती, छड़ छड़ टकराती, चूमती, झसकोरती बालुका रास के तटबंधों को और मुझ जैसे गुनहगारों के दिलों को जीतकर अपनी कशिश और मोहब्बत में गिरफ्तार करती हो। तुम्हारी तरफ आकर्षित है मेरी आँख का नीला आकाश, पर्वत, शिखर, पाताल, बाग, फूल और नापते हुए हवाओं के पंख सब उगाए हैं। सच, तुम मानो या न मानो, तुम्हारे बहते हुए उजले जल से बेहद प्यार हो गया है। सच, तुम मानो या न मानो, तुम्हारे बहते हुए उजले जल से बेहद प्यार हो गया है, बेहद प्यार हो गया है। और दूसरा प्रसंग देखिए, जब से तुम्हारा सानिध्य प्राप्त है क्षेमदा, तब से मेरे पास कुछ भी तो शेष नहीं है। जब से तुम्हारा सानिध्य प्राप्त है क्षेमदा, तब से मेरे पास कुछ भी तो शेष नहीं है। बस तुम हो और तुम्हारा आशीर्वाद है, बस तुम हो और तुम्हारा आशीर्वाद है। ज्ञात है मुझे इतना कि आशीर्वाद देने वाला धर्माधिकारी नहीं होता, वह तो केवल भावना की उताल तरंगों की पहचान है। वह पहचान बन तुम मेरी मान में समा गई। उताल तरंगों का ही पहचानक है, वह पहचानक बन तुम मेरी माँ हो, समा गई। मैंने जाना जब से उस दिन से उड़ने लगा हूँ, कई बार स्वप्न देखने लगा हूँ, जैसे तेज रफ्तार वाली चमचमाती झलमलाती पहचानी हुई नाव में बार बार बैठा तुम्हारी ओर आया, आश्वस्त हो न जाने किस सच्चाई में डूब गया आज तक। देखिए आगे, आज तक झलझल कलकल खिलखिल ध्वनि करने वाले जल से आच्छादित फेनिल स्वच्छ जल की धारा में उद्भासित इस संपूर्ण द्रव्यों की मात्र निधि नित्योत्सवा गंगा अनंत बीथिका के प्रभा मंडल से अपनी मुझे नन्ही सी ज्योति का जगमगता हुआ बालुका राशि का एक अंधा टुकड़ा बना दो। अनंत बीथिका के प्रभा मंडल से अपनी मुझे नन्ही सी ज्योति का जगमगाता बालुका राशि का एक अनथा टुकड़ा सा बना दो। और तीसरा देखिए, कैसा अनुष्ठान रहा मेरे बाबू का, तुम्हारा सेवन अपने अंत समय तक करते रहे। उन्हें मुनि मानूं या पंडित, उभय पार्श्व में वह अग्नि की तरह प्रज्वलित रहे। कैसा अनुष्ठान रहा मेरे बाबू का, तुम्हारा सेवन अपने अंत समय तक करते रहे। उन्हें मुनि मानूं या पंडित, उभय पार्श्व से वह अग्नि की तरह प्रज्वलित रहे। ताराओं के सदृश उज्जवल कांति वाला एका तुम्हारी दया के स्वाभाविक गुणों से बाबू निरंतर बढ़ते योग्य क्षमता के उदार बना तुम्हारे ही कहलाए। निर्भय भयावता को मिटाने वाली ओजस्विनी गंगा, गर्मी को शांत करने वाली ऐश्वर्यदा, मुझे नन्ही सी ज्योति का जगमगाता हुआ बालुका राज का एक अंधा टुकड़ा बना दो, एक अंधा टुकड़ा बना दो। चौथा देखिए, दरअसल तुम्हारे प्रवाह लोक का दलदल ग्रहण सघनतर
ध्यान की जीवंतता में निज और तुम कब आती हो मेरी स्वतंत्र दृष्टि हर्ष बनकर बरस। कब जाती हो मेरे असंतोष चंगुल से छूट, अंबर में क्यों कर आप जाती हो परिवर्तनकारी व्यवस्था नपुंसक। कैसी संचालन स्थिरता है तुम्हारी, कैसी संचालन स्थिरता है तुम्हारी। मेरे रग रग की ऊर्जा ग्रहण कर आकांक्षाओं के प्रतिकूल मनोवांछित संघर्ष में उतरना उपयुक्त समझती हो मुझे। जहाँ बहस हो रही है, विरोध का पथ नाचता सोचता है आदमी वही बेचैन करता है। तुम्हारी ताजगी रसधार का प्रतिकूल जग, लाख बेचैनी के बाद भी तुम्हारे बालुका के तट पर उतरना बड़ा एक दिवस श्रद्धा सौंपने के लिए गंगा अपने पास की सतर्क पहरी रास्ता खोजते तुम्हारी संपदा की विद्युतीय आँखों में सो गया। उसकी यात्रा धरती से अंतरिक्ष की थी। मुझे विश्वास है तुम्हारे तट पर दौड़ नहीं पाएगा तोड़ नहीं पाए। मुझे विश्वास है तुम्हारे तट पर तोड़ नहीं पाएगा मुझको कोई, और सच है कि कोई तोड़ भी नहीं पाया। किंतु एक शरारती नवजात इस्तेमाल करने लगा मुझे गालियों अपशब्दों की जागीरी सौंपने का धीर अपार हुंकार मारने लगा और उसकी सांस तूफान हो गई। शब्द पत्थरों की तरह ओले से बरसे। स्वप्न भरा तुम्हारा मैंने तट छत बिच्छत नहीं होने दिया और लौटा दिया सड़ाई से भरी सुलगती आग, और वह मुँह से जलता रहा। हथेलियों से मेरे विरुद्ध लड़कर आधार को उखाड़ फेंकने के लिए अपने कारनामे प्रयोग कर चूसता रहा। तुम्हारी रजत बालुका के जगमगाते कणों को संचित अपनी ताकत से कुचलकर फैल गया गगन पार। ये पहली बार उसके ताकत की शुरुआत है। सब कुछ देखते हुए निरंतर प्रवाह लोग सकारात्मक पक्ष में बहता रहा गंगा। तुम बहती रही ठहरी नहीं। और पांचवा देखिए, तुम्हारे तलपट में बालुका राशि का ही कण जीवित बन थोड़ा सा सुख चाहता हूँ, और तुम हो कि मुझमें मनोवांछित गुण उत्पन्न कर धैर्य समुद्र सा समर्थवान सदा बहता हुआ देखना चाहती हो। नदीहीन देश में प्राणी हित के लिए तुमसे एक नदी प्रवाहित करने के लिए सृष्टिकर्ता से कहा। आकाश गंगा तुम्हारा अंश पृथ्वी पर पहुंचकर नदी रूप में परिणित हो गया। मनुष्यों को पवित्र करने, शरणागत लोगों की रक्षा करने अगस्त ऋषि के पीछे पीछे सुवर्ण की भांति अत्यंत उत्कंठित कल ध्वनि से दिगांतर को मुखरित कर भूमा पर प्रतिष्ठित हुई। सुवर्ण मुखरी नाम पड़ा तुम्हारा। आज भी तुम्हारा लाया हुआ बालुका कण स्वर्ण सा जगमाता हुआ तुम्हारे तलपट में डूबा मुखर है। जिस श्रद्धा से भागीरथी ने लाखों पातकों को की सुगंधित पुष्प का पौरुष भरने अंजलि बांधे तुम्हें प्रार्थना सहित पृथ्वी लाए, वह भी किसी से छुपा नहीं है। तुम्हारा कोई पराया नहीं है अनाथ वत्सला। जिस स्वाभाविक गुण से पवित्र भाव भरती हो, ऊंची ऊंची तरंग मालाओं को मुक्त स्वरूप देकर मन को उन्मत्त करती, हितकारिणी लीला करती, वह बालुका कण स्वच्छ रजत रश्मियों सा शोभित हो मुझ में जीवित बन थोड़ा सा सुख चाहता है। देखिए छठा, मेरे नेत्र पांत की बहती हवाओं में गंगा तुम्हारा उजलाता जल एक स्वप्न भरता है, जहाँ तुम निरंतर समीप रहते हुए मुझ में डूब जाती हो। आतुर भरपूर झूमती तटबंध पर छलांग भरती कुछ कम नहीं। जब मैं अंजुरी भर कर जलार्पण सूर्य को करते अधर से बुदबुदाता हूँ, तो मेरे कोमल कर भाव में अटखेलियाँ कर इधर उतरती है। ज्यों ज्यों बड़बोलेपन का कथा रूपाकार ग्रहण लावण छिटकता है, क्यों तो तुम्हारे यादों की धूप खुली पिछलते जलधार में खामोश हो जाती है। तुम्हारी खामोशी की महिमा परिकथा सी अनंत कथा का हिम है, जो समय समय पर पिघलते हुए पानी बन छोटे छोटे नन्हे पौधों को नन्ही आँखों में नील समुद्र सा धड़कन भर गंगा तुम्हारा चैन बन दिल को जीत लेता है। और मैं तुम्हारी सांसों का यावर हूँ। तुम बसी हो निकट मेरे नेत्र प्रांत को दृष्टि दो, जिसमें छोटे छोटे बालुका कणों के दिलों को जीत कर बालुका हो जाऊं, और तुम बहती रहो निरंतर मेरी उंजली चादर पर गंगा। मुझे नन्ही सी ज्योति का जगमगाता हुआ बालुका राश का एक अनधा टुकड़ा बना दो। सच तुम मानो न मानो,
तुम्हारे बहते हुए जल से, तुम्हारे बहते हुए उजले जल से बेहद प्यार करता हूँ, बेहद प्यार करता हूँ। और अंतिम देखिए 7वां है इसका प्रसंग। मेरे अंतः पक्षी ने देखा तुम्हें उन्नत शिखर से तुम्हारी सुनहरी किरणों को बिखेरते हुए, और देखा है भूमा पर पड़ती रजत रश्मियों में जगमाते हुए तुम्हारे मोहिनी कीर्ति का माधुर्य ताल बजाते हुए जलकण को देखा है। अंत बार धीरा असुधा सरोसार समन्विता अविरल बहते हुए तुम्हें एक अविरल लहरों में मेरा माटी का दिया प्रज्वलित हुआ है। खुद को तृप्त करने, तुम में गलने लहरों ने जल स्नान कराया, तुम्हारी शक्ति में भीगा, तुम्हारी भक्ति में डूबा, चल पड़ा तुम्हारी लहरों को से टकराते हुए संसार भय से निवृत्त होकर दो माँ, वरना वालुका राश में गलकर मिट जाएगा ये प्रज्वलित माटी का दिया। फिर स्वीकार करना पड़ेगा बालुका रास से युक्त उसके कल कल करते संगीत की वात्सल्यता को। सच मानो या न मानो, झल झल ध्वन तुम्हारे बहते हुए उजे जल की झलघल जल ध्वन से बेहद प्यार हो गया है, बेहद प्यार हो गया है। अनंत बीथिका के प्रभा मंडल से अपनी मुझे नन्ही सी ज्योति का जगमाता हुआ बालुका राज के एक अंधा टुकड़ा बना दो, एक अंधा टुकड़ा बना।